सुप्रभात बच्चों, मैं शाश्वत आनंद पांडे आप सभी विद्यार्थियों का हिंदी क्लासेस में स्वागत एवं अभिनंदन करता हूं। आज मैं आपके समक्ष हिंदी की पुस्तक वसंत भाग 1 के प्रथम अध्याय वह चिड़िया जो नामक कविता का सस्वर वाचन, शब्दार्थ तत्पश्चात व्याख्या करके बताऊंगा। आइए कविता का सस्वर वाचन करते हैं। वह चिड़िया जो चोंच मार कर दूध भरे झुंडी के दाने रुच से रस से खा लेती है, वह छोटी संतोषी चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे अन्न से बहुत प्यार है। वह चिड़िया जो कंठ खोल कर बूढ़े वन बाबा की खातिर रस उड़ेल कर गा लेती है, वह छोटी मुँह बोली चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे विजन से बहुत प्यार है। वह चिड़िया जो चोंच मार कर चढ़ी नदी का दिल टटोल कर जल का मोती ले जाती है, वह छोटी गर्वीली चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे नदी से बहुत प्यार है। यह कविता केदारनाथ अग्रवाल जी द्वारा रचित है। इस कविता के जो कठिन शब्द हैं कुछ इस प्रकार से हैं। झुंडी के दाने का अर्थ होता है मक्के का या भुट्टे का दाना। रुचि का अर्थ होता है पसंद। संतोषी का अर्थ होता है संतुष्ट हुई। अन्न का अर्थ होता है अनाज। कंठ का अर्थ होता है गला। टटोल कर का अर्थ होता है खोज कर। बूढ़े वन का अर्थ होता है पुराने वृक्षों वाला जंगल। विजन का अर्थ होता है संसार। रस उड़ेल कर का अर्थ होता है मधुर स्वर में। गर्वीली का अर्थ होता है गर्व करने वाली। मुंहबोली का अर्थ होता है चंचल स्वभाव वाली। आइए क्रमशः इन अवतरणों की व्याख्या करते हैं। वह चिड़िया जो चोंच मार कर दूध भरे झुंडी के दाने रुच से रस से खा लेती है, वह छोटी संतोषी चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे अन्न से बहुत प्यार है। इसकी व्याख्या जिस प्रकार एक नीले पंख वाली चिड़िया अनाज से अधिक प्रेम करती है, अर्थात चिड़िया को अनाज खाना बहुत अच्छा लगता है, परंतु विभिन्न प्रकार के अनाज ना मिलने पर वह दूध से भरे हुए मक्के के दाने को खाकर अपनी भूख शांत कर लेती है। ठीक उसी प्रकार मनुष्य का स्वभाव भी संतोषी प्रवृत्ति का होना चाहिए। द्वितीय अवतरण। वह चिड़िया जो कंठ खोल कर बूढ़े वन बाबा की खातिर रस उड़ेल कर गा लेती है, वह छोटी मुंह बोली चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे विजन से बहुत प्यार है। इसकी व्याख्या जिस प्रकार एक नीले पंख वाली चिड़िया संसार प्रेमी होते हुए भी पुराने घने वृक्षों की सौंदर्यता को बढ़ाने के लिए चंचलता के साथ एवं उन्मुक्त स्वर में गायन करती है, ठीक उसी प्रकार मनुष्य का स्वभाव भी होना चाहिए, जिससे बुजुर्गों की सेवा एवं असहाय व्यक्तियों की सहायता हो सके। अंतिम अवतरण है। वह चिड़िया जो चोंच मार कर चढ़ी नदी का दिल टटोल कर जल का मोती ले जाती है, वह छोटी गर्वीली चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे नदी से बहुत प्यार है। इसकी व्याख्या है जिस प्रकार एक नीले पंख वाली चिड़िया नदी से प्रेम करते हुए बढ़ी हुई नदी की गहराई से बड़े ही साहस के साथ जल रूपी मोती को लेकर अपनी प्यास बुझा लेती है, ठीक उसी प्रकार मनुष्य का स्वभाव भी होना चाहिए, जिससे मनुष्य विषम परिस्थितियों में भी अपने कार्यों को पूर्ण साहस के साथ कर सके। इस कविता के माध्यम से कवि ने व्यक्तियों को साहस, ईमानदारी से कार्य करने तथा आत्मनिर्भर बनाने का प्रयास किया है। इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूं। धन्यवाद।